मैं मोटरसाइकिल कंपनी में कलेक्टर था और एक दूर के शहर में काम करता था। हर दिन सुबह 5 बजे निकलता और रात को देर से लौटता क्योंकि कैशियर अपना काम समय पर खत्म नहीं करता था। एक रात 9 बजे के बाद मैं थक कर घर जा रहा था। अंधेरी सड़क पर मेरी बाइक की लाइट झपकने लगी। तभी कुछ बड़ा चीज मेरे सिर से टकराई और मैं बाइक से गिर गया। मैं डर के मारे एक पेड़ के पीछे छिप गया। तभी मैंने देखा मेरी बाइक के पास एक बहुत बड़ा काला पक्षी उतरा। वो मेरी हेलमेट को अपने पंख के नीचे से निकले हाथ जैसी चीज से उठाने की कोशिश कर रहा था। तभी एक कार आती दिखी और पक्षी डर कर उड़ गया। मैं जल्दी से अपनी बाइक पर बैठा, उसे स्टार्ट किया और वहां से भाग निकला। उस रात मैंने सोच लिया ये नौकरी मेरी जान के लायक नहीं है।